دعوني أناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علي السدولا نظرت إليك بقلب ذليل لأرجو به يا إلهي القبول دعونا نناجي مولا جليلا. نعم وصل إلى رسول الله قال الله تعالى في القرآن المجيد فإن الروح قال فلا شكر وقلم لعباده الشكور وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر ولم يعرفه منا احد او كما قال عليه الصلاه والسلام. بزرگان محترم اور برادران عزیز پہلے میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی اس سے متعلق کچھ عرض کروں گا پھر اس کے بعد کی تائید میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آپ کے سامنے بیان کی اس سلسلے میں بھی کچھ عرض کرنا ہے. میں جس موضوع پر اس مسجد کے اندر گفتگو کر رہا تھا اور میری بات چیت جاری تھی وہ حدیث تھی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. عجیب بات اور عجیب اتفاق بعض چیزیں ایسی عجیب و غریب پیش آتی ہیں اور ان کے اندر ایسا اس میں اتفاق ہوتا ہے کہ اس پر تعجب ہوتا ہے. اس مسجد کا نام مسجد عمر ہے. میرا پہلا بیان یہاں پہ ہی ہوگا نیوزی لینڈ میں آنے کے بعد اور یہاں پر حاضر ہونے کے بعد اور پہلا بیان بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت سے متعلق ہوا اور جو حدیث میں نے انتخاب کی کسی طور پر اس حدیث کے علاوہ بھی سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور اسی حدیث پر انشاءاللہ اختتام بھی ہوگا اس سفر کے بیانات کے سلسلے کا. تو وہ حدیث جو سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں نے بیان کی تھی ارشاد فرمایا تھا حضرت عمر نے کہ ہم ایک روز جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں تھے آپ کی مجلس کے اندر حاضر تھے اور آپ علیہ السلام کی مجلس میں صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کی حاضری کا مقصد نہ وہاں کوئی ہفتہ وار کھانا ہوتا تھا نہ وہاں کھانے پینے کی کوئی چیز مہیا تھی نہ وہاں پر کوئی مجلس ہوتی تھی کوئی لطیفہ گوئی تھی ہنسی مذاق اور ٹٹول کی یا وقت گزاری کا کوئی مشغلہ وہاں پر تھا. پیغمبر کی خدمت میں تمام صحابہ کی حاضری کا واحد مقصد آپ سے دین کو حاصل کرنا تھا. کھانے پینے کا تو یہ حال تھا کہ وہاں کھانا پینا ہی نصیب نہیں. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ مدینہ منورہ میں پیغمبر کے مکان اور آپ کے کاشانہ اقدس کے باہر یعنی آپ کے گھر کے باہر ایک چبوترہ تھا جسے صفہ کہتے تھے. آج بھی وہ صفہ موجود ہے مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں اور انتہائی بابرکت سینکڑوں صحابہ اس صفے کے اوپر بطور تعلیم رہتے تھے اور اس انتظار میں کہ پیغمبر کی کم مجلس ہو آپ باہر تشریف لائیں اور آپ دین کی کوئی بات ہمارے سامنے بیان کریں. نہ وہاں پر کھانے کا انتظام تھا نہ وہاں پر ٹھہرنے کا انتظام تھا نہ وہاں پر کوئی ہاسٹل تھا نہ وہاں پر کوئی ہوٹل تھا کسی قسم کی کوئی سہولت نہیں تھی. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم تین دن اور چار چار دن بلکہ ایک ایک ہفتہ گزرتا تھا اور ہمارے پیٹ میں کوئی چیز اڑ کر بھی نہیں آتی تھی کہ کوئی تنکا کوئی پتا کوئی چیز خاک یا دھول ہمارے پیٹ میں پہنچ جائے. کہتے ہیں کہ شدت فاقہ سے اور کھانا نہ ملنے کی وجہ سے کمزوری کی وجہ سے میں بار بار بے ہوش ہوتا تھا. کھڑا ہوتا تھا تو کھڑے ہونے کی قوت نہیں تھی جسم کے اندر طاقت نہیں تھی اس لیے کہ پیٹ کے اندر غذا نہیں پہنچی. ارے بھائی جان بچانا فرض ہے. حضرات فقہا نے لکھا کہ اگر کوئی بھوکا ہو اور کسی کو کھانا نہ مل رہا ہو اور کھانا اس کو نصیب نہ ہو اور خطرہ ہو کہ میری جان چلی جائے گی اور اب جان کے اوپر بن آئی ہو جان نہ بچائی ہو تو اس کے لیے مردار کا کھانا جائز ہے لیکن اتنا کھائے جتنا اس وقت کے اندر پیٹ بھر جائے اتنا نہیں کھائے کہ پیٹ کو بالکل اناڑی کی بندوق کی طرح بھر لے جیسا کہ اناڑی لوگ بندوق بھرتے ہیں اس انداز سے نہیں. فقہا نے کہا
कि इतना खा ले कि एक वक्त के लिए जिंदगी बच जाए। हो सकता है कि अल्लाह ताला अगले वक्त में इसके हलाल अता फरमा दे। तो सबसे अहम तरीन चीज है, इसीलिए जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया, कादर फरू अन यकून कुफ्र, के कुफ्र आदमी को फक्र फाका और उसकी फलाकत उसकी गुर्बत उसकी नादानी आदमी को कभी कभी कुफ्र तक पहुंचा देती है। आदमी रिज़्क हासिल करने के लिए कभी कभी कुफ्रिया काम अंजाम देने पर आवाज़ा, आदमी कभी डाका डालने के ऊपर मजबूर, आदमी कभी दूसरे के माल को हड़प करने के ऊपर मजबूर, और तमाम वो चीजें जो हराम हैं उनको इख्तियार करने पर, यहाँ तक के आदमी कुफ्र की सरहदों में दाखिल हो जाए महज इसलिए रिज़्क के हासिल करने के लिए। चुनांचे हजरत अबू हुरैरा कहते हैं कि तीन तीन दिन और चार चार दिन और हफ्ता हफ्ता गुजरता था और हमारे पेट के अंदर कुछ नहीं पहुंचता था। कहते हैं कि बार सहाबा कभी खजूर लाते और खजूर एक होती तो उसको तीन तीन सहाबी इस्तेमाल करते, किसी ने चूसा टॉफी की तरह और चूसने के बाद फिर दूसरे सहाबी को दे दी, उसने चूसा तो तीसरे को पकड़ा दी, तो इस अंदाज से वक्त गुजारते। कहते हैं अबू हुरैरा कि मैं खड़ा होना चाहता था, खड़ा नहीं हो सकता था, और इधर मैं खड़ा हुआ हिम्मत सारी जमा करके लेकिन बाकायदा जमीन पर गिर पड़ता, बेहोश हो जाता। फरमाते हैं कि लोग ये समझते थे कि मुझे मिर्गी का मर्द है। एक मर्द होता है मिर्गी का जिसमें आदमी के होश हवास जाते रहते हैं, वो अगर अचानक अच्छा खासा सड़क पर चल रहा है, वो अच्छा खासा बैठा हुआ है, अचानक बेहोशी जारी होती है, मुंह से उसके राह निकलती है और उसके तमाम आधा के अंदर तनाव की कैफियत और आधा के अंदर तशद्दुद की कैफियत और वो वहीं पर गिर पड़ता है। ना उसे ये होश के मैं नाली के अंदर गिरा हुआ हूँ या सड़क के ऊपर, मैं किसी ऐसी जगह पर जहाँ और चोट लग सकती है, कुछ भी पता नहीं। अबू हुरैरा कहते हैं कि लोग मेरे बारे में ये ख्याल किए हुए थे कि मैं मिर्गी का मरीज हूँ। कहते हैं कि खुदा की कसम मुझे कोई मर्द नहीं था, खुदा की कसम मैं किसी मर्द का मरीज नहीं था, फकत इतनी बात थी कि कमजोरी की वजह से मैं बार बार बेहोश होता था। तो खाने के लिए वहां उस मजलिस में मौजूद नहीं था, वहां तो रूह की रिजा तकसीम होती थी, वहां तो दिल की रिजा तकसीम होती थी, वहां तो दिमाग की रिजा तकसीम होती थी, वहां तो वो उलूम बयान किए जाते थे जो रूह के लिए दिमाग के लिए और दिल के लिए कारआमद हो, जो उनके लिए कुव्वत पहुंचाए कुव्वत वहां पहुंचाए, वो तमाम चीजें। तो अजीब गरीब पैगंबर की खिदमत में हर कोई हाजिर होगा, आपकी खिदमत में शहर के सहाबा भी आते, मदीना मुनव्वरा के सहाबा तो बकसरत हाजिर होते और गांव और देहात के सहाबा भी तशरीफ लाते। गांव वालों का अंदाज के अंदर सादगी होती है, उनके मिजाज के अंदर बेहद सादगी, और शहर वालों के यहाँ पर तकल्लुफ, उनके गुफ्तगू में तकल्लुफ, उनके रहने सहने में भी तकल्लुफ, उनके उठने बैठने के अंदर भी तकल्लुफ। मशहूर है हमारे इलाके में लखनऊ के बारे में कि वहां पर नवाब है, हमेशा से नवाब लोगों का गढ़ रहा है, तो नवाब हजरात ने तकल्लुफ में ट्रेनें छोड़ दी थी। स्टेशन के ऊपर दो नवाब आए और दोनों नवाबों को ट्रेन में सवार होना था, एक ही जगह जाना था। ट्रेन आई तो एक नवाब ने दूसरे नवाब से कहा आइए हुजूर तशरीफ लाइए, दूसरे का नहीं आप पहले तशरीफ लाइए, उसने कहा नहीं पहले आप तशरीफ रखिए, कि नहीं पहले आप तशरीफ रखिए, इस आप में ट्रेन चल गई और दोनों खड़े रह गए। यानी तकल्लुफात गुफ्तगू में बातचीत में खाने पीने में नशिस्त बर्खास्त में उठने बैठने में हर हर अदा में तकल्लुफ होगा। यहाँ तक के लखनऊ वाले ककड़ियां बेचते हैं, भाई शहजाद ककड़ी की खूबसूरती और ककड़ी का कमाल यह है कि वो छोटी छोटी होनी चाहिए, अगर वो इतनी मोटी मोटी इतनी लंबी होगी तो उसके ना खाने में कोई लज्जत ना उसका कोई फायदा। ककड़ियां वो पसंद की जाती है जो छोटी छोटी हो, उन्हें हमारे अदराज में फूल कहते हैं। लखनऊ वाले जब ककड़ी गर्मी के मौसम में फरोख्त करते हैं तो उनके फरोख्त करने का अंदाज ये अलग, कहते हैं कि लैला की उंगलियां मजनू की पसलियां क्या खूब मेरी ककड़ियां, कि मेरी ककड़ियां ऐसी हैं जैसे लैला की उंगली। औरत के हाथ के अंदर जो उंगलियां हैं उनका हुस्न यह है कि वो बारीक होनी चाहिए, मखरूती शक्ल की और निहायत ही नौकीली, और लैला की उंगलियां ऐसी ही थी। और कहते हैं कि गम इश्क में मजनू सूखने लगा था, इंतहा से ज्यादा बाकायदा एक बेल आती है उसे इश्क में पेचा कहते हैं,
उस बैल का यानी एक पौधा है, उस बैल का खासा यह है कि आप उसे किसी भी चीज पर चढ़ा दें, किसी भी दूसरे पौधे के ऊपर, उसको बिल्कुल दर्द कर देगी, उसकी जान निकाल देगी। तो इश्क को इश्क पेचा इसीलिए कहते हैं कि किसी के सर पर अगर इश्क का बोझ सवार हो गया, अब ना खाने का होश ना पीने का होश, अब ना सोने का कोई वक्त टाइम और ना जागने का कोई टाइम, अब मोबाइल पर लगे हुए हैं, दो दो घंटे हो गए, चार चार घंटे, और गुस्सा आ रहा है कि मेहमानों इनकी बैटरी क्यों चार्ज नहीं हो रही है, महबूब से बाकायदा गुफ्तगू हो रही है और चाहते हैं कि लंबी लंबी गुफ्तगू हो, तो ये इश्क आदमी को किसी काम का नहीं छोड़ता। लिहाजा गालिब ने भी कहा, उनके शायर ने, कि इश्क ने गालिब निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी थे काम के, कि गालिब हमें इश्क ने बेकार कर दिया, अब घर में पड़े हुए हैं 24 घंटे हाथ पर हाथ धरे, वरना इश्क की बीमारी से पहले हम भी बहुत थे आदमी काम के, बड़े काम के आदमी थे, बड़े हुनर थे हमारे अंदर, सारे हुनर और सारी ताकत इश्क ने बेकार कर दी। तो उस बैल को इश्क पेचा कहते हैं, यानी ये ऐसी बैल है जिस पर अगर चढ़ जाए किसी पर तो उसकी जान ही खींच ले, ऐसी ही इश्क है कि सवार हो जाए किसी पर तो ना अपने खानदान का होश होता, ना अपने वजाहत का होश होता, ना अपनी सलाहियत का होश होता, ना अपने खाने पीने का होश होता, और सूख कर ऐसा हो जाता है जैसे कांटा। मजनू भी लैला के इश्क के अंदर सूख गया था। अजीब लिखा है मजनू के वाकयात में और हालात में कि बाप उसको मक्का मौजा में ले गया हज कराने, और इरादा ये था कि खाने काबा के सामने बेटे को ले जाकर दुआ कराएगा और ये कहेगा कि बेटे से कहेगा कि दुआ कर कि अल्लाह ताला इस खाने काबा की बरकत से तेरे सर से इश्क का भूत उतार दे, लैला का भूत उतार दे, ताकि तू खानदानी कोई असातीनी किस्सा नहीं है, कोई ऐसा कैरेक्टर नहीं है मजनू के जो कहानियों में पेश आता हो। वाकईतन एक शख्स गुजरा है, आयस इब्न आमिर, बाकायदा नजद का रहने वाला है और ऊंचे खानदान का है। बाप को बड़ी फिक्र है कि अगर ये लड़का ऐसे ही बर्बाद हो गया तो खानदान भी बर्बाद होगा, हज के लिए रह गए। जब खाने काबा के सामने खड़ा हुआ तो बाप ने कहा, बेटा दुआ मांग कि अल्लाह ताला लैला का इश्क तेरे सर से उतार दे, तो खाने काबा का पर्दा पकड़ करके लगा, ए अल्लाह उसके इश्क में और इजाफा कर दे। बाप ने कहा, बेड़ा गलत, तेरा बेड़ा गलत हो, तूने तो यहां तक की सारी मेहनत ही बर्बाद कर दी, सारी जितनी सफर की सहूबत थी और दुश्वारी और जितना पैसा खर्च हुआ सब बर्बाद कर दिया, किस मकसद के लिए लाया था और किस मकसद को तूने यहां पर आकर इस्तेमाल किया। इश्क की दुआ करने लगा सवार से हुआ। अब पैगंबर अलैहिस्सलाम की खिदमत में सहाबा हाजिर होते हैं, देहात के सहाबा बड़े बेहतर कर लेते, उनकी जबान भी बहुत सारी, आकर खड़े खड़े कहते हैं, मोहम्मद ना आगे कुछ ना पीछे कुछ, ना कोई आदाब ना कोई किसी तरह की चीज, जानते नहीं थे कि पैगंबर क्या है, पैगंबर का मर्तबा क्या है, पैगंबर का मनसब क्या है, पैगंबर का दर्जा क्या है। इसी अंदाज पर एक सहाबी है फुजारा रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनके बेटे हैं इब्न फुजारा, वो बयान करते हैं कि एक मौके पर मेरे वालिद जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और हाजिर होने के बाद बैठे इस्लाम की, इस्लाम कबूल किया आपके हाथ पर और इस्लाम ले आए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर। सहाबा अजीब और गरीब अंदाज के हालात में पेश आते, एक सहाबी को पैगंबर ने इस्लाम कबूल कराया, इस्लाम कबूल कराने के बाद आप बैठे इस्लाम ले रहे हैं, आपने तमाम चीजों से उनकी तौबा कराई, नमाज पढ़ेंगे, रोजा रखेंगे, ज़कात देंगे, हज करेंगे वगैरह वगैरह, ज़िना नहीं करेंगे, चोरी नहीं करेंगे, गिबत नहीं करेंगे, डाका नहीं डालेंगे, नाहक किसी को कत्ल नहीं करेंगे, तमाम चीजें। वो सहाबी कहने लगे, या रसूलल्लाह सब चीजें मुमकिन है, एक चीज मुमकिन नहीं। आपने फरमाया क्या, कि या रसूलल्लाह मैं ज़िना करने का आदी हूं, ज़िना मुझसे नहीं छूट सकता। या रसूलल्लाह ये तो मेरी आदत में शामिल है, ये तो मेरी घुट्टी में शामिल है, घुट्टी जानते हैं, घुट्टी वो चीज होती है जो बच्चे के पैदा होने के बाद सबसे पहले रिजा उसके हलफ में डालते हैं, ताकि हलफ के अंदर जो चीजें गंदगी मौजूद है वो साफ हो जाए, उसे घुट्टी कहते हैं, यानी पहली रिजा जो बच्चे के पेट में जाती है वो घुट्टी। तो कहने लगा कि ये तो जिना मेरी घुट्टी में पड़ा हुआ है,
यानी मैं तो इसका हमेशा से आदी हूं, ये नहीं छोड़ सकता। आपने ना डांटा, ना आपने डांटा, ना आपने नाराज हुए, ना आपने कहा कि उठ जाओ यहां से बदतमीज, फला फला कोई सब जुमला। हदीस में है कि आप उनके शाने पर हाथ फेंकते रहे, बड़े प्यार से आप उनके साथ बड़े मोहब्बत का इजहार फरमाते रहे, और बड़ी नरमी से आपने ये कहा, समझाया उनको कि देखो जिसके साथ तुम जिला करोगे वो किसी की बहन है, किसी की माँ है। कहने लगे यार बेटा शुभा कि क्या तुम ये पसंद करोगे कोई तुम्हारी बहन के साथ जिला करे? या सुनूंगा घर वालूंगा, या सुनूंगा जान ले लूंगा। आपने फरमाया जितने नाजुक एहसास तुम्हारे हैं अपनी बहन के बारे में, अपनी बेटी के बारे में, अपनी माता के बारे में, इतने ही नाजुक एहसास दूसरे के लिए। फौरन तौबा करी, समझ में आ गई कि यार पैगंबर ने जो उसलूब इख्तियार किया, जो तरीका इख्तियार किया, फौरन दिमाग में ये फुजाला कहते हैं कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। हाजिर होने के बाद मैंने अर्ज किया या रसूलल्लाह इस्लाम कबूल कराइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम कबूल कराया। जब इस्लाम कबूल कर दिया और जाने लगे तो कहने लगे या रसूलल्लाह कोई खास हिदायत, आपकी कोई खास नसीहत जिस पर मैं अमल करूं? पैगंबर ने इशारा फरमाया कि तमाम जो चीजें मैंने तुमसे कबूल कराई और तुमसे वादा किया सब पर अमल करना। कहने लगे या रसूलल्लाह एक चीज मुमकिन नहीं। आपने फरमाया क्या? या रसूलल्लाह मैं तो बड़ा बिजी आदमी हूँ, न्यूजीलैंड में रहता हूँ, बॉयरी मेरी बिजी, मेरे पास तो ग्रोसरी है, मेरे पास तो बड़ी बड़ी दुकानें हैं, या रसूलल्लाह सब गुजारने की भी फुर्सत नहीं है, या रसूलल्लाह ये पांच वक्त की नमाज नहीं पढ़ सकता, आप इन नमाजों की तादाद रख कीजिए, मेरे लिए ये मुमकिन नहीं कि मैं पांच वक्त की नमाजों के लिए टाइम निकाल सकूं। आपने हदीस में इशारा फरमाया इन्नल असरैन कि दो नमाजें तो पढ़नी पड़ेगी। उलामा में बहस शुरू हो गई कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांचवे से कम करके तीन दो कर दी। अल्लाहु अकबर। सियूती जलाले सियूती एक बड़े आलिम गुजरे, वसीउ नजर आलिम कश्मीरी ने कहा कि सियूती जलाले सियूती वसअत मालूमात में इब्ने हजर से कम नहीं है। हाफिज इब्ने हजर अस्कलानी एक बड़े मुहदीस गुजरे। कौन सी हदीस के रावी कौन है, कौन सा वाकया कहां पेश आया? अल अमान रफी हाफिज की नजर से बचकर नहीं जा सकता, ऐसा उसी इख्तियार। अल्लाह कश्मीरी ने कहा कि सियूती भी उसी दर्जे के आलिम है जिस दर्जे के इब्न हजर, लेकिन सियूती हातिमुन नहीं है। क्या है यू? हातिमुन नहीं, जैसा रात को लकड़ियां चुनने वाला जंगल में कि कभी कभी सांप को भी पकड़ लेता है लकड़ी समझकर, सियूती ऐसे नहीं है। कभी कभी कच्ची बात भी ले लेते हैं बावजूद इसके वो बात कच्ची होती है, वो बात काबिले कबूल ना होनी चाहिए। सियूती ने कहा हदीस के ऊपर गुफ्तगू करते हुए कि पैगंबर का ये मनसब है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मर्तबा है कि आपको ये अथॉरिटी है कि आप अगर चाहें तो फ्राइज के अंदर तख़फीफ कर दें, फ्राइज को काट दें पांच। अरे भाई फर्ज उसको कहते हैं जिसको अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर बराए रास्त लागू किया, ज़कात फर्ज कर दी। पैगंबर ने फर्ज नहीं की, अल्लाह ताला ने। नमाज फर्ज कर दी पांच वक्त की, पैगंबर ने नहीं की, अल्लाह ताला ने। इसी तरीके पर हज फर्ज कर दिया वगैरह वगैरह, जो अल्लाह ताला की जानिब से हो उसे फर्ज कहते हैं। अब कहता है सियूती कि पैगंबर को यह अथॉरिटी है कि वो चाहते तो फराइज के अंदर कटौती कर दें, जैसा कि फुजाला के लिए इशारा फरमाया कि असरैन के फुजाला चलो दो नमाजें पढ़ लिया करो, एक फजर की नमाज और एक असर की नमाज। अरबी लुगत और अरबी जबान के अंदर कहते हैं आमतौर से इस्तेमाल है असवलैन, जबकि एक ही जगह पर सांप भी हो और बिच्छू भी हो तो दोनों का एक जगह पर मौजूद है तो अरब वाले कहते हैं असवलैन। असवल कहते हैं सांप को, लेकिन सांप जहर में बिच्छू से जा रहा है लिहाजा तजलीमन गलबा देते हुए अस्वदैन। ऐसे ही असर और मगरिब की नमाज है, फजर की नमाज और असर की नमाज दोनों अहमियत के हामिल है। कुरान मजीद में बाकायदा असर की नमाज का जिक्र आया हाफिजु अलस्सलावाती वस्सलाते मुस्ता। अक्सर मुफस्सरीन ने कहा कि इस आयत में सलात मुस्ता से मुराद सलात असर है,
यानी उसका से मुराद असल की नमाज है, तो इंतहा से ज्यादा अहमियत के हामिल अबू पैगंबर ने दोनों नमाजों को इशारा फरमाया कि अस्वदई असरई। ऐसे ही सूरज और चांद दोनों के लिए अलग अलग लफ्ज अरबी में, सूरज को शम्स और चांद को कमर कहते हैं। अय्यूब, अगर अरबी लुगत के अंदर काफ मीम और रा एक जगह जमा हो जाए, माने पैदा हो जाएंगे गजने और बढ़ने के, किस चीज के? अहयानन शेई यजी व अहयानन जालिके शेई यदकुफ। समझ रहे हो मेरी बात को? अगर अरबी जबान में काफ मीम और रा कमर एक जगह जमा हो जाए तो माने पैदा हो जाएंगे गजने। चांद को चांद इसीलिए कहते हैं कि पहली तारीख से 14 तारीख तक बढ़ता है और 14 तारीख के बाद घटना शुरू हो जाता है कमर, इसीलिए हुआ मिनहुल किमार, और इसी से किमार गैम्बलिंग जुआ, कि आदमी कभी जीतता है आदमी कभी हारता है, इसीलिए उसे जुआ कहते हैं, किमारबाजी किमारबाजी जुआ खेलना। तो आपने इरशाद, अगर अरबी जबान के अंदर दोनों चांद भी मौजूद हो और सूरज भी, तो कहते हैं कमर आई। क्या कहते हैं भाई? कमर आई। तो आपने फरमाया फुजारा से कि फुजारा असर आई तो पढ़नी पड़ेगी, यानी फजर की नमाज। अब सियूती ने कहा कि पैगंबर को अथॉरिटी है कि फराइज में कश्मीरी हदीस पढ़ दो। इमाम उल असर अल्लामा अहमद शाह कश्मीरी, मैं कहता हूं कि इब्ने हजर जिस दर्जे के हैं और जिस दर्जे के सियूती हैं उसी के बराबर के दर्जे में कश्मीरी भी, उनके उलूम भी इसी दर्जे के हैं। अल्लाह ताला ने वो कमाल अता फरमाया था उलूम के अंदर, वो महारत अता फरमाई थी कि अल अमान रफी। और ये चीज कैसे हासिल होती है? इसमें तकवा भी चाहिए, इसमें अकले हराम भी चाहिए, इसमें आदमी को एहतियात भी चाहिए। एहतियात किस दर्जे की? उनके शागिर्द बयान करते हैं अल्लामा कश्मीरी के लाहौर में जामे अशरफिया है, उसके सदर मुदव्विस भी रहे और शेख उल हदीस हजरत मौलाना इदरीस साहब का भी, वो बयान करते हैं कि मैं शाह साहब के साथ सफर में था एक मौके पर ट्रेन के अंदर, शाह साहब और मैं कंपार्टमेंट में बैठे हुए थे ट्रेन के डब्बे में, अचानक कुछ तबाही आ गई और सामने के डब्बे पर बैठ गई सामने सीट के ऊपर। अब शाह साहब की तो नजरें नीचे बिल्कुल, कहते हैं खुद अल्लामा कश्मीरी ने बयान किया कि देवबंद में जब अल्लामा कश्मीरी दर्स देते थे तो हकीमुल इस्लाम हजरत मौलाना कारी मोहम्मद तैयब साहब के मकान पर रहते थे, यानी हजरत हुज्जतुल इस्लाम मौलाना कासिम नानोत्वी के मकान पर अल्लामा कश्मीरी वहीं पर मुकीम थे। एक रोज सबक पढ़ाकर आए दारुल देवबंद से अपने मकान पर, तो हमारी कुप्पी जो छोटी थी उस वक्त 3-4 साल की, वो दरवाजे में थी। दादा ने उनसे दरियाफ्त किया कश्मीरी के, आ जाओ, यानी घर में दादी हो जाओ, मरदा है वो छोटी सी बच्ची, उन्हें आ जाओ। सामने कारी मोहम्मद तैयब साहब की वालदा बैठी हुई थी, अचानक कश्मीरी की नजर पड़ गई। सबक में रात को ईशा के बाद आए बुखारी के, रोए और कहा जब से बाली हुआ हूं आज पहली बार किसी नामहरम पर नजर पड़ गई, आज बगैर इरादा पहली बार किसी नामहरम पर नजर पड़ गई। अरे भाई, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस है, हाथ भी जिना करते हैं, आपने फरमाया आंखें भी जिना करती हैं, आपने फरमाया कान भी जिना करते हैं, आपने फरमाया जबान भी जिना करती है, आपने फरमाया कदम भी जिना करते हैं। हदीस है कि पैगंबर ने इरशाद फरमाया जिस जगह जिना की बुराई अंजाम दी जाएगी, जिना किया जाएगा, उस जगह से 70-70 गर्द चार जाने नौ संख्या जाए, अल्लाह ताला बरकत ना दे, अल्लाह ताला पर, यानी बुराई के ये असरात हैं। जरा सोचो, जब गुनाह के ये असरात हैं तो जिस जगह पर नेकी अंजाम दी जाएगी, जहां तिलावत की जाएगी, जहां कुरान पढ़ा जाएगा, जहां नवाफिल व नमाज अदा की जाएगी, उसकी बरकत भी इसी तरीके पर फैलती है। तो फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फुजारा को कि फुजारा दो नमाजें तो पढ़नी पड़ेगी। अब कश्मीरी अल्लाह ताला ने इल्म अदा किया, सियूती पर नाराज हो गए, कहा क्या कहता है, और कहा कि याद रखना पैगंबर को यह अथॉरिटी नहीं है, यह मजाल नहीं है पैगंबर को कि वो खुदा के आईन करता फराइज के अंदर कटौती कर सके। पैगंबर को भी यह इख्तियार नहीं है कि वो फराइज के अंदर कमी व बेशी कर सके, कहीं इजाफा कर दे और कहीं कमी कर दे।
तारीफ का क्या मतलब है? पैगंबर ने फुजाला के सवाल में कि या फुजाला आई एम वेरी बिजी मैन, आई एम ए बिजनेस मैन, आई कांट डू वाई नमाज एवरी डे फाइव टाइम कांट प्रे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अब इसका क्या मतलब हुआ? पैगंबर ने कहा अच्छा दो पढ़ लो, क्या मतलब? कश्मीरी ने कहा कि इसका मतलब यह है कि पैगंबर ये फरमा रहे हैं फुजाला नमाजें तो पांच ही पढ़ना पड़ेगी, कम नहीं किया। हाँ तुम्हें मैं और तवज्जो दिलाता हूं फुजाला कि तुम दो नमाजों का खास तौर पर एहतमाम कर लो, नमाजें तो पांच, क्योंकि पैगंबर उनके सवाल से समझ गए कि ये बड़े मसरूफ आदमी है, बहुत बिजी आदमी है, और आपने यही समझकर कहा कि नमाजें तो पांच ही पांच पढ़नी पड़ेगी, लेकिन असरई यानी फजर की नमाज और असर की नमाज तो खास तौर से। कश्मीरी ने कहा कि ये इसलिए कि ये दो टाइम ऐसे हैं जिनमें फरिश्तों की ड्यूटी तब्दील होती है, फजर की नमाज के वक्त ताजा दम फरिश्ते आते हैं। हदीस में है कि जब फरिश्ते ड्यूटी खत्म करकर ऊपर पहुंचते हैं तो अल्लाह ताला दरियाफ्त करते हैं मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा कि औरंगजेब तो सो रहे थे, खाने वाली बात दरिया फरमाते हैं कि बंदे को किस हाल में छोड़ा, मलाइका कहते हैं कि अल्लाह इस हाल में जो फजर की नमाज अदा कर रहे थे। अल्लाह ताला अब फरिश्तों से कहते हैं कि ये है मेरे बंदे जिनकी पैदाइश पर तुम्हें एतराज था, हजरत आदम को जिस वक्त अल्लाह ताला ने पैदा करना चाहा तो कुरान मजीद में है वही के और तेरे रब ने फरिश्तों से जब ये कहा कि मैं जमीन पर अपना खलीफा बना रहा हूं, आदम को पैदा कर रहा हूं, खाला अतजअलु मन युफसिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, क्या आप जमीन में ऐसे मखलूक को अपना खलीफा बनाएंगे कि जो जमीन के अंदर खून बहाएगा, जो जमीन के अंदर फसाद पैदा करेगा, कभी यमन है, कभी इराक है, कभी वियतनाम है, कभी कभी जावा है, कभी सुमात्रा है, कभी इंडिया है, कभी पाकिस्तान है, हर तरफ पूरे इंसान इंसान को मारा है। फरिश्तों ने एतराज किया कि इंसान को आप अपना नायब बना रहे हैं, अपना खलीफा, ये तो ऐसी मखलूक है जो जमीन में फसाद बर्पा करेगी, जमीन में खून बहाएगी। एतराज किया। उर्दू का शायर गालिब गालिब असदुल्लाह फरमानी कहता है किसी मजमून को कि पकड़े जाते हैं फरिश्तों के नीचे पर ना आदमी कोई हमारा दमे तहरीर भी था कि अरे अल्लाह तूने फरिश्तों को हमारा हिसाब किताब लिखने के लिए हमारे दाए मोबाइल बिठा दिया। अभी हमारे साहब पढ़े थे किराम का आदमी या अलमुना मातफरमून के ये दाए दाए जानी वाला फरिश्ता हदीस में है नेकियां लिखता है, बाई जानी वाला फरिश्ता बुराइयां लिखता है, गुनाह लिखता है। तो गालिब ये कहता है कि ऐ अल्लाह ये तो वो मखलूक के फरिश्ते हैं जिनको हमारी पैदाइश पर इतराज था, ये तो पहले दिन से हमारे खिलाफ है और इन्हीं को आपने अकाउंटेंट बना के बिठा दिया, यही हमारा हिसाब किताब है। ये इंसाफ की बात नहीं है कि इनके लिखे हुए को आप तस्लीम करते हैं और इनके लिखे हुए को मानकर आप हमारे हक में जहन्नत और जन्नत और जहन्नम का फैसला करें। पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर नाहक, ये इंसाफ की बात नहीं कि हम पकड़े जा रहे हैं किसके लिखे हुए पर, फरिश्तों के। आज भी कोई हमारा दमे तहरीर था जब ये हमारा अकाउंट बना रहे थे उस वक्त हमारी नाव में से, हमारी जिंस में से और हमारी आदमीयत में से इंसानों में से कोई आदमी मौजूद था बतौर गवाह, ये तो हमारे पहले दिन से खिलाफ है। अब वो मलाइका हम तारा देता मैं जब तो इरशाद फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह ताला के पास जब फरिश्ते पहुंचते हैं ड्यूटी खत्म करके तो पूछते हैं शहजाद क्या कर रहे थे, कि नमाज पढ़ रहे थे, कि देखो ये है मेरे वो बंदे जिनके बारे में तुम्हें एतराज था, जिनको पैदा करने गए, देखो कैसी इबादत में लगे हुए हैं, फख्र करते हैं अल्लाह। ऐसे ही फरिश्ते की ड्यूटी खत्म होती है असल के वक्त में, दरिया फरमाते हैं कि भाई कैसे हाल में छोड़ा, कि जी वो तो मार्केट का वक्त है, सुपर मार्केट चल रही है, कस्टमर उस वक्त मार्केट के अंदर मौजूद है बड़ी तादाद में, घस्से की दुकान चल रही है, उस वक्त तो बात करने की फुर्सत थी, नमाज तो कहा बाहर अल्लाह के बंदे सब छोड़ छाड़ कर असल के लिए, कहते हैं फरिश्ते के वसीले मौजूद थे, नमाज
होता है कि देखो ये है मेरे बंदे, इनको ना पार की फिक्र ना करो मेरे घर के अंदर। अल्लाह ताला फख्र करते हैं। तो कश्मीरी ने कहा कि ये दोनों वक्त गफलत के हैं, फजर की नमाज का वक्त भी गफलत का है। कितना जोर पड़ता है उठते वक्त रात को फजर की नमाज के लिए। अरे छोड़ो इस मौसम को, अभी तो समर है, सर्दियों में जब बर्फबारी होती है यहां छोड़ने को नहीं जा रहा है। अरे छोड़ो मियां पड़ लेंगे नीचे जाएगी। अरे मियां जी चाहता है कि तैमूम हो जाए हमारे ऊपर, पूरे ऑपरेट से पानी खत्म हो जाए, लिहाज की गर्मी नहीं छोड़ रही है। उस वक्त में अल्लाह ताला के लिए बंदा बाहर आए और नमाज अदा करे। तो इरशाद फरमाया कि सबसे अहम तरीन चीज है। अब जोर पड़ रहा है तबीयत के ऊपर, मुझसे हमारे एक उस्ताद थे दारुल देवबंद में, बुखार आ गया, हजरत मौलाना बुखारी साहब हाशिम बुखारी, फिर देवबंद से हिजरत करके मक्का मौजबा और फिर वहां से मदीना मुनव्वरा और हजरत की वही वफात हुई। हमने देखा हजरत को जब हमें पढ़ाते थे तो हजरत के पाँव में उंगलियां नहीं थी। तो मैं रोज गौर से देख रहा था, बैठा हुआ हजरत सबक पढ़ा रहे थे, कहने लगे शाह जी क्या देख रहे हो, शाह साहब क्या देखते हो। मैंने कहा हजरत आपके पाँव में उंगली नहीं है। कहने लगे बुखारा में जिस वक्त मैं चला हूं और रूस होता हुआ आया हूँ हिंदुस्तान, तो ऐसे बर्फीले इलाके में फंस गया कि ठंडक की वजह से मेरी उंगली टूटी गई थी ऐसी शदीद। अब उस आलम के अंदर कोई अल्लाह ताला का फर्ज को अदा करने के लिए अपने आप को मुस्तैद कर ले तैयार। तो इरशाद फरमाया कश्मीरी ने कि दोनों वक्त गफलत के हैं, फजर का वक्त भी गफलत का है और शाम को मार्केट का वक्त भी है, बाजार का वक्त है, लोग अब दुकानों के ऊपर खूब आते हैं और फुजाना उस वक्त बिजनेसमैन है, फुजाना की तिजारत है। तो पैगंबर ने इरशाद फरमाया फुजाना दो वक्त की नमाजें खास तौर से पढ़नी पड़ी, तुम्हारा उनका इन नमाजों का खास एहतमाम करना। पैगंबर जानते हैं कि अगर फुजाना ने फजर की नमाज पढ़नी और आदि हो गए और असर की नमाज के आदि हो गए, बाकी तो पढ़ना फिर आसान हो गई। जोहर की नमाज और मगरिब की नमाज और ईशा की तो फिर आसान हो जाएगी। तो इसलिए इरशाद फरमाया अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस, आपकी मजलिस के अंदर आपके बयान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इरशादा, आपके खिदमत में आ गए साहिब हजरत उमर फरमाते हैं और आने के बाद पैगंबर के घुटनों से घुटनों लगाकर बैठे निहायत बेतकल्लुफी से और पैगंबर से दरियाफ्त किया कि इस्लाम क्या है। आपने फरमाया अंतशहदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। फिर आपने इरशाद फरमाया व अन तुकीमस सलात। अब ये सवाल कर हदीस लंबी है भाई, हदीस तो तवील है और हदीस का हक अदा नहीं किया जा सकता इस मुख्तसर मुद्दत में और इस सफर के अंदर। फिर कभी यार जिंदा सोहबत बाकी, कभी फिर जिंदगी हुई और सफर हुआ तो इंशाल्लाह पूरा करूंगा। तो आपने इस हदीस के अंदर उलमा के दरमियान बहस हुई कि कब ये हदीस और ये वाकया कब पेश आया और ये आने वाले कौन थे। आखिर में जब ये आने वाले साहब जो सवाल कर रहे थे जब गए थे उठकर, तो आपने साहब से कहा जानते हो ये कौन है। साहब ने कहा अल्लाह व रसूल अल्लाह जानते हैं और अल्लाह का रसूल जानता है। आपने साहब से कहा जाओ इन्हें बाहर से जाओ फौरन लाओ बुला के। तो साहबा गए बाहर, देखा इधर भी देखा इधर भी। अब उस जमाने का मदीना मुनव्वरा कोई वहां पर बिल्डिंगें थी कोई मार्केट थी, इधर भी सहला उधर भी सोरा। आने के बाद कहा या रसूल अल्लाह कोई भी नहीं वहां। तो आपने फरमाया हाजा जिब्रील युअल्लिमुकुम दीनकुम अताकुम युअल्लिमुकुम दीनकुम। ये तो जिब्रील थे जो तुम्हारे पास तुम्हारे दीन को सिखाने के लिए। बताने की बात यह है, समझाने की बात यह है इसके अंदर कि उलमा में बहस हुई कि जिब्रील का ये आना और पैगंबर की खिदमत में और आपकी मजलिस में शरीक होना और सवाल करना ये कब का वाकया है। इत्तफाक किया उलमा ने कि पैगंबर के हज्जतुल वदा के बाद आपने जो आखिरी हज फरमाया आखिर उम्र में और उसके चंद महीने के बाद आपकी वफात हो गई, उसके बाद ही जिब्रील आए। यानी आखिर उम्र में सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और पैगंबर से दीन के बारे में सवाल किए, इसलिए कि ताकि अब आखिरी वक्त है पैगंबर का। अब पैगंबर की रुख है डॉक्टर इकबाल शायद मुश्किल ने एक मौके पर कहा कि कई कोई कई दिन का मेहमान हूं ए अहले महफिल
चिराग से हर मुख बुझा चाहता हूं कि कोई दिन का मेहमान हो ऐसा मैं फिर चिराग से हर मुख बुझा चाहता हूं। कदीम जमाने में चिराग जलाते थे, उसके अंदर तेल रात भर जलता रहता था, सुबह के वक्त में अब तेल खत्म, चिराग बुझना चाहता उसकी रोशनी खत्म। इकबाल कहता है कि कुछ ही दिनों का मेहमान रह गया मैं, ए लोगो जितना मुझसे फायदा उठाना चाहते हो उठाओ, कोई दिन का मेहमान हो ऐसा मैं फिर चिराग सहर हूं, सुबह को तक जलने वाला चिराग हूं। अब मेरा वक्त बुझने का करीब आ गया, वक्त बहुत करीब है, अब पैगंबर की रुसत है, अब पैगंबर दुनिया से तशरीफ ले जाना चाहते हैं, अब करीब आपकी बुलावा आ गया और आप इस दुनिया से सफर कर जाएंगे, अब दीन का खुलासा, दीन का निचोड़, दीनी तालीमात की तफसील चाहते हैं। अब तारा पैगंबर की जबान से सवाल और जवाब की सूरत में सहाबा के सामने बयान हो गए। देखो पढ़ाने का एक तरीका तो यह है कि लेक्चरर आया, आने के बाद उसने लेक्चर दिया और चला गया, एक तरीका यह है कि सवाल और जवाब उस सूरत में ज्यादा आसानी के साथ बच्चे को समझा सकते हैं। तो जिब्राइल आए, सवाल कर रहे हैं इस्लाम के बारे में, ईमान के बारे में, एहसान के बारे में, और दूसरे सवाल नबी करीम से कयामत के बारे में सवाल किए कि कयामत कब आएगी, अलामत कयामत क्या है, तमाम चीजें, ताकि अब कयामत तक के लिए तमाम इंसानों के लिए कि दीन की तारीफ क्या है, दीन के मुतालबात क्या है, वो चीजें सामने आ जाए। यही कुछ आपके सामने बयान करना चाहता था। अब फुर्सत खत्म है, वक्त फुर्सत आ गया भाई, मैंने आपके सामने दूसरे कुरान मजीद की आयत पढ़ी, इरशाद फरमाया ए आले दाऊद, ए दाऊद के घर वालों शुक्र अदा करो अल्लाह ताला की नेमतों का, और फिर फरमाया बतौर शिकवा अल्लाह ताला ने कि मेरे बंदों में बहुत कम बंदे ऐसे हैं जो मेरी नेमतों का शुक्र अदा करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस बयान की कि जो लोगों का शुक्र अदा नहीं करेगा वो अल्लाह ताला का भी शुक्र अदा नहीं कर सकता, जिसको लोगों का शुक्र अदा करने की तौफीक नहीं होगी। भाई शुक्र अजीब और गरीब नेमत है, अजीब और गरीब नेमत है, जिसके बारे में मुतअद्दद बयानात में मैं अर्ज कर चुका आपके सामने कि अल्लाह ताला की अजीम शान तौफीक है। सैयदना इमाम आजम, आखिरी बात आपको बताता हूँ, से किसी ने दरियाफ्त किया कि इमाम सबसे बड़ी दौलत क्या है, इमाम आजम से, इमाम आजम ने फौरन फरमाया इमाम, एक मोमिन के लिए ईमान से बढ़कर कोई दौलत नहीं हो सकती। सवाल करने वाले ने सवाल किया कि इस दौलत को कैसे बाकी रखें, अजीम बाबा अकाउंट हो, अकाउंटेंट हो, कैसे लोगों का पैसा बचवाते थे, ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो ऐसे करो, ये अकाउंट बुलाओ वो अकाउंट बुलाओ, अभी ईमान की दौलत बचाने की भी हम अकाउंटेंट हैं, हम बताएंगे कि ईमान कैसे बचता है। हजरत इमाम आजम से सवाल किया कि हजरत की दौलत है शैतान जैसा डाकू पीछे लगा हुआ है दौलत में, चोर डाकू हर वक्त चाहता है कि इंसान को गफलत में मुब्तला करके उसके ईमान की दौलत को चुरा ले। एक साहिब ने हजरत मुजद्दिद मिल्लत मौला अशरफुद्दीन थानवी से कहा कि हजरत हर वक्त कल्ब के अंदर वसावी, दिल के अंदर बुरे बुरे ख्याल आते हैं, हजरत आजीज आ गया, हजरत परेशान हो गया, नमाज में खड़ा होता हूँ तो बुरे ख्याल, हजरत तिलावत करता हूँ तो बुरे ख्याल। हजरत ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह ये अंदर आदमी कहने लगा कि हजरत मैं तो अपना फर्ज बयान कर रहा कि इतने बुरे बुरे ख्याल मुझे रोना आता है, मैं रोने को जी चाहता है और आप अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। कहने लगे भाई इसलिए कि चोर वहीं पर आता है जहां माल हो, उसी दरख्त पर पत्थर चलेंगे जिस दरख्त के ऊपर फल लगा होगा, वरना गंजे दरख्त पर कौन फल चलाएगा, कौन दड़े चलाएगा। तो फरमाया कि मैं इस पर शुक्र अदा कर रहा हूं कि तुम्हारे कल्ब में ईमान की दौलत है, इसलिए शैतान हमले करता है। फिर हजरत ने फरमाया आने दो वसवसों को, जितना चाहे आए, लाना मत, अगर खुद से आ रहे हैं तो कोई गिरफ्त नहीं, अल्लाह ताला के यहां कोई पूछताछ नहीं, कोई गुनाह नहीं, लेकिन अगर बाकायदा कोशिश करके ला रहे, नमाज में खड़े हुए, ओ क्रिकेट शुरू हो गया होगा, चार छक्के लगा दिए होंगे, तक यानी जल्दी से इमाम को नमाज पढ़ने पर बोला, अगर ये शराब पे रहते तो दो ओवर देर में हो जाएगा। ये तो मैं शराफत के ख्याल बता रहा हूं, बर्बादी के ख्याल आ रहे हैं जहन के अंदर, फसाद के ख्याल आ रहे हैं, जिना के ख्याल आ रहे हैं, प्लानिंग तमाम जमानों के अंदर हो रही है। फरमाया हजरत थानवी ने कि
कि अगर इरादतन कोशिश करके लाओगे मसाविस को और सोचोगे उस पर अल्लाह ताला गिफ्ट करेगा, और अगर खुद व खुदा है वो अल्लाह ताला के यहाँ, ये तो अलामत इस बात की कि ईमान मौजूद है। शैतान चाहता है कि ईमान से हटा दे ईमान को। तो साईं ने हजरत इमाम आलम से पूछा कि हजरत जब ये सबसे बड़ी दौलत है, इस दौलत को कौन से लॉकर में रखे, कौन से बैंक में ले जाके रखे, इसकी हिफाजत कैसे करें। फरमाया उसका बताता हूँ, उस पर अमल कर देना, इंशाल्लाह ईमान के साथ इस दुनिया से रुखसत हो गए। दरियात क्या हजरत को क्या है, फरमाया मगरिब के बाद जो दो रकतें पढ़ते हैं इसमें पहली रकत में ईमान की हिफाजत की नियत के साथ सूरह फलक और दूसरी रकत के अंदर सूरह वन्नास पढ़ते रहना। अगर इस पर जिंदगी भर अमल करोगे तो इंशाल्लाह यकीन है कि ईमान अपना सही सलामत ले जाओगे दुनिया से। हजरत ने उसका बयान कर दिया हजरत इमाम आलम ने। तो महाराज भाई शुक्र अल्लाह ताला का एक अजीम शान नेमत है। भाई मैं यहाँ आया बिल्कुल ऐसे जैसे जिब्रील को कोई नहीं पहचानता था, नबी करीम की महफिल में हजरत उमर ने बयान किया गया वला यारिफुहु मिन्ना अहद, हमने से कोई भी उसे नहीं जानता था। अय्यूब खड़े थे एयरपोर्ट पर और इनके एक महनोई खड़े हुए थे हारून और एक और फिरोज पटेल मौजूद थे। इन तीनों में से मेरी कभी जिंदगी में मुलाकात नहीं हुई, दो से तो कभी बात भी नहीं हुई थी जिंदगी में, इनसे मेरी टेलीफोन पे बातचीत थी, ये अकेले मौजूद थे। सारे मेरे अहबाब मेरे घर वाले मेरे अहलोयात कहाँ जा रहे भाई, कहाँ जा रहे भाई, न्यूजीलैंड वाले कच्चे में चला जाएंगे आलम और न्यूजीलैंड वाले खा जाएंगे, तुम जिंदा वापस नहीं आओगे, कहाँ जा रहे हैं इंटरव्यू में, कोई नहीं भी आ सके, मुझे खुद डर लग रहा था कि मैं पता नहीं कहाँ जा रहा हूँ। दुनिया के आखिरी खीरे के ऊपर दिल के अंदर एक अनजाना खौफ था, या अल्लाह कैसे लोग होंगे, या अल्लाह मेरी बात भी समझेंगे नहीं समझेंगे। दुआ करता चला रहा था कि अल्लाह उनको मेरी मारिफत अता फरमा, इलाहुल आलमीन जो कुछ कहूं उसे समझने की तौफीक अता फरमा, इलाहुल आलमीन मेरी अजनबीयत वहां पर खत्म कर दे, मेरे लिए मानूस लोग अल्हम्दुलिल्लाह तमाम लोग ऐसे मिले कि जिनकी चेहरों पर मोहब्बत के आसार थे, जिनके चेहरों के ऊपर कशिश थी मेरे लिए, मेरे लिए मोहब्बत उनके चेहरों से जाहिर होती थी आया होती थी। मैं उन तमाम चेहरों का और उन तमाम लोगों का दिली शुक्रगुजार हूं, अल्लाह ताला के दरबार में शुक्र अदा करता हूँ और उनके लिए दुआ का वादा करता हूँ कि अल्लाह ताला उनके घरों को आबाद रखे शाद रखे। अब रुखसत का वक्त है, शायर ने कहा कि शहर की खूब फिरे फूल चुने शाद रहे जाते हैं बाग बाग गुलशन तेरा आबाद रहे, अब दरो दीवार में हसरत से नजर करते हैं खुश रहना है अहले वतन हम तो सफर करते हैं, फिर इंशाल्लाह कभी मुलाकात होगी और आपके इस मस्जिद के अंदर अगर तौफीक है मैं किस किस का शुक्रिया अदा करूं। मेरे पास अल्फाज नहीं है, ये अय्यूब बैठे हुए हैं भाई, किसी को मेहमान रखना बड़ा मुश्किल काम है, हदीस में भी तीन दिन की इजाजत है, मैं तो 12 दिन तक पढ़ा रहा हूं, मेरे लिए औकात प्राइवेसी खत्म हो जाती है, मैं जानता हूं मेहमान क्या चाहिए। आप खिला भी दें, आप पिला भी दें, आप रूम भी दे दें, आप दूसरी सहूलतें भी फराहम कर दें, लेकिन आपकी प्राइवेसी खत्म हो गई, आप मेरे साथ इंगेज हो गए, आप मेरे साथ मसरूफ हो गए, 12 दिन से मेरे साथ मसरूफ है, मुझे पता नहीं कब मेरे कपड़े धुल गए, कब मेरे कपड़ों पर प्रेस होकर आ गई मेरे कपड़े के अंदर, कब मेरी चाय मेरी आदत मेरे मिजाज एक एक चीज का, और अजीब जिन आदमी है जिन वल्लाह ही नहीं सब वो इंसान वो अजीब जिसमें जिन ऐसा जिन आदमी अल्लाह ने मुसल्लत किया मेरे ऊपर कि इधर जबान से निकला इधर पूरा किसी बात को इधर मेरे जबान से अदा किया, और अय्यूब साहब जो से खुदा ताला इनके अहल वयाल को और खुदा ताला इन्हें अहसनुल जज़ा अता फरमाए दिल से दुआ है। यहाँ पर हैदर साहब हैं, अजीम बाबा हैं, हमारे औरंगजेब साहब हैं, हमारे अनवर मुतारा हैं, मिर्जा बिलादस हैं, मेरे बहुत मोहतरम बुजुर्ग हजरत मौलाना बशीर दीवान साहब हैं। मेरे लिए फख्र की बात है कि हजरत के सामने, मेरे लिए तो गुस्ताखी भी है कि मैंने हजरत के सामने जुरत है खिलाफ की, लेकिन ये मेरे मफाखिर में से है कि हजरत के सामने मुझे कुछ अर्ज करने का मौका मिला। इनकी दुआएं सरपरस्ताना बुजुर्गाना पितराना और इनकी मुशफिकाना दुआएं मेरी पुष्ट पर है मेरी कमर पर, अल्लाह ताला ने मुझे हिम्मत अता फरमाई। यहाँ के दूसरे बुजुर्ग अगर मैं किसी का नाम नहीं ले सका तो मुझे माफ करना, मैं तमाम मसाजिद के जिम्मेदारान का शुक्रगुजार हूँ, इस मस्जिद की इंतजामिया का शुक्रगुजार हूँ, बाबू भाई और दीगर जो यहाँ के जिम्मेदारान है
खुदा ताला उन्हें दीन की मजीद खिदमत की तौफीक अता फरमाए और उनकी खिदमत में शान कबूलियत पैदा फरमा दे। और दूसरी मसाजिद जहां पर मुझे दावत दी गई और वहां पर एहतमाम किया गया, इंतजाम किया गया और मेरी बात यहाँ के आवाम तक पहुंचाई गई, अल्लाह ताला सबको असल जजा अता फरमाए, खुश रखे आप सबको, शाद रखे, आबाद रखे। आपसे दुआओं का मैं भी तलबगार हूँ। واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا الاسلام اللهم صل على شفيع في جميع الناس اے رحمان اے رحیم اے اکرم الاکرمین الہ العالمین ہم آپ کو واسطہ دیتے ہیں آپ کے تخت کا الہ العالمین آپ کو آپ کی کرسی کا واسطہ اے اللہ آپ کو آپ کی قدرتوں کا واسطہ الہ العالمین آپ کو آپ کی قوتوں کا واسطہ الہ العالمین آپ کو آپ کے ملائکہ کا واسطہ سیدنا جبرائیل علیہ السلام کو واسطہ اے کریم آپ کو آسمانی کتابوں کا واسطہ اے اللہ آپ کو آخری آپ کا کلام قرآن مجید کا واسطہ الہ العالمین اس کے ایک ایک حرف کا واسطہ الہ العالمین تمام انبیاء کا آپ کو واسطہ الہ العالمین سیدنا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ اے اللہ صحابہ کا واسطہ الہ العالمین اس امت کے ابدار غوث اور اس امت کے اندر جس نے کوئی نیکی کی ہو اس کی نیکی آپ نے قبول کی ہو اس کا واسطہ اے اللہ ان واسطوں سے ہماری دعائیں قبول فرما اے اللہ ہماری دعائیں قبول فرما الہ العالمین اس ملک میں مسلمانوں کو امن عطا فرما الہ العالمین عافیت عطا فرما اے اللہ ترقیات دین و دنیا عطا فرما اے اللہ ان کی نسلوں کی حفاظت فرما الہ العالمین ان کے بیٹوں کی حفاظت فرما ان کی بیٹیوں کی حفاظت فرما اے کریم ان کی ماؤں کی اور بہنوں کی حفاظت فرما اے اللہ ان کے لیے رزق آسان فرما الہ العالمین تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی حفاظت فرما اے اللہ دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں ان سب کو عزت عطا فرما شوکت عطا فرما عظمت عطا فرما الہ العالمین ان دعاؤں کو قبول فرما اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت و شفا عطا فرما الہ العالمین جو ضرورت مند ہیں ان کی ضرورتیں پوری فرما اے اللہ آپ قاضی الحاجات ہیں الہ العالمین آپ ہی حل المشکلات ہیں الہ العالمین اکرم الاکرمین رب العالمین اپنے فضل و کرم سے دعاؤں کو قبول فرما اے کریم میرا سفر آسان فرما سبحان ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین And inshallah Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq that we also make ihtiram of ulama when they come to New Zealand. And we must remember that the knowledge of ulama, ordinary men cannot reach that. And this is the verse of the Quran, that one who has ilm, an ordinary person cannot reach to that level. And we must remember that we must make ihtiram of this. And if we don't make ihtiram of ulama, then the community will become in jahalat. And even at the time of Nabi sallallahu alayhi wa sallam, when they went out for jihad, some people had to stay back to teach Quran al-Kareem and hadith of Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Because if everyone went out and everyone became shuhada in the ghazwa, then who is left to teach the deen? So this type of thing, we must remember that just because we have long jalabiyya, imama, lehiya, that we don't become to the level of ulama. The sacrifice the ulama have given, and who says, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, we cannot reach that level. When who teaches the sacred hadith of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, we cannot reach that. And if we think that we are above this, then we are in great difficulty. So may Allah subhanahu wa ta'ala give us the tawfiq and iman that you know we understand ulama and give them the deserved respect. And if we don't, Allah subhanahu wa ta'ala will ask us yawm al-qiyamah. And this will be asked that if the ahl ilm, if we do not give them ihtiram, Allah will ask us that who were you? You had a khazana, you had a treasure in front of you, and you did not value. May Allah